आप लोग देख सकते हैं, ये आदिवासी में इसको एटके पत्ता बोलते हैं। और ये कौन सा काम में पता आता है, बहुत कम आदमी को जानकारी है। ये पत्ता छोटे छोटे बच्चे बड़े को अगर सर्दी जुकाम है या खांसी हो तो इसका पत्ते को आप तोड़ के इसको आग में, जैसे क्या बोले, जैसे इसको आप आग में थोड़ा सा एक साइड जला के इसको आप निकाल लें और लेने के बाद इसको आप हाथ से मसल के उसका रस निकाल के पी सकते हैं। जैसा भी खांसी हो, बलगम खांसी हो या कोई सा भी खांसी हो, तो आप इसके पत्ते को आग में जला के इसका रस पी लेने से खांसी ठीक होता है। क्योंकि हम लोगों का ये आयुर्वेदिक के ही हम दवा मतलब खाते हैं पीते हैं। क्योंकि मुझे 2-3 दिन से खांसी हो रही है, इसका मैं पत्ते अभी तोड़ने वाला हूँ और इसका मैं आग में जला के इसका मैं रस पीने वाला हूँ। अब डॉक्टरी की दवाई मिलती है, मगर हम डॉक्टरी से हम उतना इलाज नहीं कराते हैं। घर में सब पड़ा दवाई मिलता है, इसलिए और कुछ इलाज नहीं करते हैं। जिसको विश्वास है वही करे, जिसको विश्वास नहीं है वो इसको ना करे। ये आदिवासी सब बहुत इलाज करते हैं। इसको आप देख सकते हैं, पत्ती लंबा लंबा है। इसको आदिवासी में एटके बोलते हैं और हिंदी में क्या बोलते हैं मेरे को ये पता नहीं है। आप चाहे तो इसको गूगल करने से पहले इसको अच्छी तरह से धो ले पानी में। देखिए इसको धोया जा रहा है, उसके बाद इसको आग में जलाया जाएगा। निकालो निकालो। बस आप लोग देख सकते हैं, मैं इसको अभी आग पर जलाने वाला हूँ। ये आगे पर जलेगा, रेडी हो चुका है। इसको मैं निकाल रहा हूँ। एक एक करके इसे ही आप जला सकते हैं या साथ में भी 2-3 ठो पत्ती को भी जला सकते हैं। देख सकते हैं कैसे जल रहा है। खाली ऊपर में रखने का है इसका, एक तरफ से ही जलाएं। देखिएगा, मैं इसको अभी रगड़ के इसका रस निकालने वाला हूँ। हैं? देखिएगा, इसका मैं अभी रस पीने वाला हूँ। एक खस्सी का लिए है।